हेलो दोस्तों, आप सब लोग कैसे हो। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत बढ़िया है। दोस्तों, मेरा तबीयत अभी पूरा ठीक नहीं है, तब भी मैं एक वीडियो आपको बना के ये वीडियो के अंदर देखूँगा कि एक सोनी का एलईडी 32 इंच टीवी है जिसका प्रॉब्लम है कि नो साउंड प्रॉब्लम। तो दोस्तों, नो साउंड प्रॉब्लम को कैसे आसानी से रिपेयर किया जाता है ये वीडियो के अंदर आपको देखूँगा। और दोस्तों, मेनली न्यू टेक्नीशियन हुआ तो ये वीडियो के अंदर अलग सारा नॉलेज मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, बहुत टाइम देखा जाता है कि सोनी का जो पैनल होता है जब वो डैमेज हो जाता है वो आसानी से चेंज करने के लिए दिक्कत आता है, क्योंकि सेम सोनी का पैनल जब होगा तब वो आसानी से आप वो लगा सकते हो, और अलग सा डिस्प्ले मतलब पैनल होगा तो वो लगाने के लिए बहुत टाइम दिक्कत आता है। दोस्तों, इसका ऊपर भी एक इन्फॉर्मेशन आपको शेयर करूँगा ये वीडियो के अंदर। एक्चुअली मैं ये रिपेयरिंग नहीं करूँगा, मेरा एक दोस्त ही रिपेयर करेगा, और उसका वो रिपेयरिंग का वीडियो मैं आपको समझाने के लिए कोशिश करूँगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं आपको दिखाऊँगा, बिना टाइम में वेस्टेज नहीं करना चाहता हूँ। आप ये वीडियो शुरू से लास्ट तक watch। तो दोस्तों, आप ये देखिए, ये जो सोनी का 32 इंच टीवी है, तो इसका मॉडल नंबर भी आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ। ये बैक कवर का पीछे लिखा है, ये देखिए सोनी का एलईडी टीवी है। ठीक है, और ये मॉडल नंबर KLV 32R202F। ठीक है, तो ये जो सोनी का टीवी है, तो दोस्तों इसका ये जो बैक कवर ओपन करने के लिए ये जो साइड का पूरा साइड का जो स्क्रू है ये सबको ओपन करना पड़ा है। ठीक है, ओपन करने के बाद इसका मिडिल, तो दोस्तों ये चारों स्क्रू को ओपन करना पड़ा, आप देख सकते हो। ओपन करने के बाद ये आसानी से ये कैबिनेट ओपन हो जाता है। ठीक है, तो आप देख सकते हो ये ओपन करने के बाद ये सोनी का ओरिजिनल मदरबोर्ड है। ठीक है, और इसका अंदर पहले से ही इसका जो ओरिजिनल पैनल वो चेंज हो गया, तो ये अलग से पैनल इसका अंदर लगाया। ये पैनल का अंदर जो नंबर है ये भी आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये अलग से पैनल इसका अंदर लगाया, तो दोस्तों ये न्यू पैनल है। और ये पैनल लगाने के लिए, तो दोस्तों ये जो पैनल है ये पैनल लगाने के लिए दोस्तों अलग से पीसीबी यहाँ पर कनेक्ट आप देख सकते हो। ठीक है, ये अलग से पीसीबी है। तो दोस्तों इसका ओरिजिनल जो मदरबोर्ड है इसका साथ अलग से वायर ये कनेक्ट करना पड़ा है। ठीक है, कनेक्ट करने के बाद यह से दोस्तों ये पैनल का अलग से कनेक्ट जो LVDS केबल आप देख सकते हो इस तरह कनेक्ट करना पड़ा है। उसके बाद दोस्तों देखा जाता है कि इसका ओरिजिनल साउंड नहीं आ रहा है, मतलब कुछ भी साउंड इसका अंदर नहीं है। इसका ये साइड एक स्पीकर है और ये साइड एक स्पीकर है। तो दोस्तों फर्स्ट टाइम ये वायर को ओपन करके ये जो स्पीकर का कनेक्टिंग पॉइंट ओपन करके ये दोनों स्पीकर को कंटिन्यूटी चेक करके देखा कि दोस्तों इसका स्पीकर ओके है। ठीक है, तो दोस्तों इसका जो प्रॉब्लम है इसका अंदर एक साउंड आईसी है छोटा सा, ये साउंड आईसी प्रॉब्लम हो सकता है अदर कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, इसका सप्लाई भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो दोस्तों इतना कुछ देखने का ज़रूरत नहीं है, ओनली इसका ऑडियो सप्लाई आप चेक करके देख सकते हो। ठीक है, और ऑडियो ऐसे ख़राब होगा तो आप ऑडियो पीसीबी अलग से लगा सकते हो। तो दोस्तों वो लगाने का तरीका बहुत वीडियो है यूट्यूब के अंदर देखने को मिल जाएगा। पर दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ ये चैसिस का अंदर कुछ भी रिमोट काम नहीं कर रहा है, तो मेरा पास जो दोस्त है वो बात है तो खुद एक बार चेक करके देखिए। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो चैसिस है ये चैसिस का अंदर जो रिमोट काम नहीं कर रहा है, तो उसका एक बड़ा रीज़न नज़र में आया। तो दोस्तों वो फर्स्ट रेडी करने के बाद आपको बताना चाहता हूँ कि ये चैसिस का अंदर जो ये पोजीशन है ये कनेक्टिंग पॉइंट प्रॉब्लम था, ये ओके करने के बाद इसका ओरिजिनल रिमोट काम कर रहा है। उसके बाद दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ सोनी टीवी का अंदर साउंड जब नहीं आएगा तो कुछ सेटिंग्स आपको ज़रूरत पड़ेगा देखने को। तो दोस्तों सेटिंग्स चेक करने के बाद तब आप ये ऑडियो बोर्ड यहाँ पर कनेक्ट कीजिए। चलिए मैं दिखाता हूँ। तो दोस्तों फाइनली मैं ये वीडियो के अंदर दिखाना चाहता हूँ कि ये जो टीवी इसका फॉन्ट मैं खड़ा करके रखा हूँ, और चलिए मैं अभी इसी टाइम एक बार सप्लाई देके दिखाना चाहता हूँ कि इसका मेन प्रॉब्लम कहाँ पर है। तो दोस्तों एक्चुअली ये न्यू डिस्प्ले चेंज हो गया, ये स्टिकर यहाँ पर आप देख सकते हो,
ये जो डिस्प्ले चेंज हो गया, ये स्टिकर का ऊपर जो पैनल नंबर आप देख सकते हो LC3200DX, ठीक है, SHAC, ठीक है। और दोस्तों देखिए, अभी मैं इसका ऑडियो वीडियो कनेक्शन मैं सब कुछ करके रखा हूँ और आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए पिक्चर चल रहा है और कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों मेनली सोनी टीवी का अंदर जब साउंड नहीं आएगा तो थोड़ा सा ऑप्शन का अंदर आपको चेक करके देखना पड़ेगा सब कुछ सेटिंग ओके है कि नहीं है, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये जो सोनी का टीवी है, ठीक है। तो दोस्तों इसका मेन प्रॉब्लम जो फर्स्ट था कि इसका जो पैनल क्रैक हो गया था। इसका पैनल चेंज होने का बाद कि देखा जाता है कि इसका साउंड नहीं आ रहा है। और दोस्तों ये जो टीवी है, टीवी का जो ओरिजिनल रिमोट पार्टी का सामने नहीं था, ठीक है। और उसका बाद ये अलग अलग रिमोट लेके इसका अंदर बहुत ट्राई किया कि वो देखा है कि कुछ भी रिमोट काम नहीं कर रहा है, ठीक है। मान लो ये जो रिमोट है, तो दोस्तों ये न्यू रिमोट है सोनी का। इसका मॉडल नंबर देखिए RMED054, ठीक है। ये जो सोनी का रिमोट है। और दोस्तों ये रिमोट से ट्राई करने के बाद रिमोट काम भी नहीं कर रहा है। तो दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ ये जो रिमोट है, ये रिमोट भी यहाँ पर काम करेगा, आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। और दोस्तों फाइनली इसका जो ओरिजिनल रिमोट ये मिल गया। इसका ऊपर पोजीशन आप देख सकते हो, दोनों का थोड़ा डिफरेंस है ऊपर दोनों लाइन का अंदर, ठीक है। तब भी ये जो ओरिजिनल वाला रिमोट ये काम कर रहा है। ओरिजिनल वाला रिमोट का नंबर भी आपको दिखाना चाहता हूँ, RMT-TX112P, ये ओरिजिनल वाला रिमोट है। बट ये रिमोट अलग सा मॉडल का अंदर होता है, देखा जाता है। तो चलिए आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाना चाहता हूँ कि कौन कौन मतलब जो टीवी का मॉडल नंबर का ऊपर ये रिमोट यूज़ होगा, वो स्क्रीन के ऊपर दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। अब देख लीजिए। और दोस्तों चलिए, ये जो डुप्लीकेट वाला रिमोट है, मतलब ये मॉडल का रिमोट नहीं है, बट ये रिमोट काम करेगा। और साउंड क्यों नहीं आ रहा है, तो दोस्तों आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये रिमोट का अंदर देखिए एक ऑप्शन बटन है, ये जो ऑप्शन बटन। तो दोस्तों ये रिमोट का अंदर भी एक ऑप्शन बटन है यहाँ पर, ठीक है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ये ऑप्शन बटन पुश करके। देखिए जब ऑप्शन बटन मैं पुश किया, यहाँ पर देखिए पिक्चर मोड और साउंड मोड, ये देखिए साउंड मोड ये एक्टिव नहीं है। और ये नीचे दबाने के बाद आप देख सकते हो ये जंप करके ये नीचे चला आया और इसी तरह ये जंप करके चला जाता है। आपको दोबारा दिखाना चाहता हूँ, ये दोस्तों पिक्चर मोड है और साउंड मोड एक्टिव नहीं है, जंप करके चला जा रहा है। तो दोस्तों यही इसका प्रॉब्लम है। तो ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं स्पीकर मोड एक ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। देखिए स्पीकर मोड को मैं सिलेक्ट किया और उसका बाद ये जो मिडिल वाला बटन को पुश करना पड़ेगा। पुश करने के बाद ये साइड एक ऑप्शन आया टीवी स्पीकर और ऑडियो सिस्टम। तो दोस्तों ये ऑडियो सिस्टम को चेंज करके टीवी स्पीकर पर लेके जाना पड़ेगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। सिर्फ 2 रुपए में। देखिए दोस्तों इसका साउंड आ गया। पूजा क्या हुआ? मामूली सर्दी खांसी। गाजर कैसे मिले? 100 रुपए किलो। गाजर सर्दी खांसी कभी मामूली नहीं होती। रामायण के माता सीता। तो दोस्तों मैं साउंड जैसे को देखिए मैं कम करके दिखाता हूँ। छिपकर विनाश, वैसे ही लाखों पहले। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर साउंड का मैं कम कर दिया, ये माइनर बटन पुश करके। तो दोस्तों इसका जो ओरिजिनल रिमोट ये रिमोट है। तो चलिए ये ओरिजिनल वाला रिमोट का वॉल्यूम बटन पुश करके अब देख सकते हैं इसका नंबर। इसका साउंड मैं बढ़ा के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए साउंड बढ़ रहा है, मतलब इसका दोनों रिमोट यहाँ पर काम कर रहा है, आप देख सकते हो। धन्य है ये और इनके जैसी बहनें जो ड्रिंक स्टॉप करने मतलब अपने पति की शराब